ये पीछे एवलांच है। परचेज फ्रॉम पुष्पांजलि प्रणबीर। 2-3 महीना हुआ है इसको अभी शुरू। पहले था एक, लेकिन वो मेरे पड़ोस में एक है मेरे फ्रेंड, उसको पसंद आ गया तो मैं गिफ्ट कर दिया था। फिर मैं अपना दूसरा मंगा लिया। फर्स्ट ब्लूमिंग है, छोटा सा ही है प्लांट। और भी कलियां भी है, एक यहाँ पे है, यहाँ पे एक है, और साइड में से भी एक दो निकल रही है, शायद निकलेगी यहाँ से। एक यहाँ पे है।